नमस्कार फ्रेंड्स, योगा के चैनल में आप लोग का स्वागत। आज मैं आप लोग के सामने नौकासन का वीडियो बना के दिखाने जा रहा हूँ। नौकासन यानी बोट पोज। इसको नियमित अभ्यास से खास करके हमारी गुर्दे की बीमारी, डायबिटीज, कब्ज और हार्निया रोग दूर होता है। इसके साथ साथ ये हमारे गर्दन और कमर के दर्द को सही करता है। आइए मैं आप लोग को करके दिखाने जा रहा हूँ। हम इस तरह से लेट जाएंगे शवासन में। फिर हम क्या करेंगे, सांस को भरते हुए पाँव को उठाएंगे और इधर से गर्दन भी उठाएंगे और सांस को रोक देंगे। देखते रहिए। यह बिल्कुल शरीर को नौका के आकर बनाना है, इसलिए इसका नाम नौकासन पड़ा है। यथासंभव रोकने के बाद फिर पूर्वावस्था में आएंगे। इस तरह से हम 2 से 3 मिनट तक करेंगे। एक बार और। फिर सांस को छोड़ते हुए नीचे। एक बार और। तो करना ही करना है। फिर सांस को छोड़ते हुए पूर्वावस्था में। अगर वीडियो आपको अच्छा लगे, पसंद आए तो लाइक, सब्सक्राइब और शेयर जरूर करना है। बेल आइकन को जरूर दबाना है। धन्यवाद।